हेलो फ्रेंड्स मु आपणकर गुरुदेव आ आपण मैंने देखुन गुरु केयर एक्स्ट्रा नॉलेज यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स मु आज आपण को शिखेबा जाऊँगी मोबाइल रिपेयरिंग विषय कोर्स। आमर कोर्स है सम्बलपुरी लैंग्वेज रे। जदि आपण आमर यही कोर्स रे शिखिबा क्लास चाहूँगी हेले आमर यही चैनल को सब्सक्राइब करंतु और तार पाखे बेल आइकन के क्लिक करके दबे दिंतु जहाँ द्वारा कि आमर भिडियो मैंने आपण मैंने पाइपर। आमर भिडियो होचे मोबाइल रिपेयरिंग विषय ने आम भिडियो स्टार्ट करना। आमर यहाँ फास्ट भिडियो और सम्बलपुरी ने ही शिखमा। आमर मोबाइल तैयारी होता फास्ट तैयारी होता मोबाइल आमर 1973 मसीहा रे मोबाइल आमर तैयारी होता। मोबाइल उद्भावन करते मार्टिन कॉपर। मोबाइल उद्भावन करते मार्टिन कॉपर। आमर फास्ट मोबाइल उद्भावन होता मोबाइल ना होचे आमर मोटोरोला मोबाइल। हो गला आमर ए विषय छाड़ आमर जानवर अच्छे मोबाइल क्लास विषय ने मोबाइल फोन विषय आमर जानवर अच्छे माने मोबाइल भितर क्या पार्ट्स रही कण रही सब आम जानवर अच्छे। फास्ट रही आमर बेसिक इलेक्ट्रॉनिक मोबाइल भितर आमर बेसिक इलेक्ट्रॉनिक पार्ट्स। द कंपोनेंट एक नंबर है रजिस्टर, कैपेसिटर, फ्यूज, कॉयल, ट्रांजिस्टर, डायोड, एलईडी, आईसी, सेम सॉकेट। आमर हो गला एटा आम थ्योरी।
बेसिक इलेक्ट्रोनिक विषय एटा गला आमर आओ डेली आमर 5 मिनट लेखा भिडियो आवा अतका लेखा नहीं करूँ कम कम सफाई जानबो सीखी पारबो तार और बेसिक इलेक्ट्रोनिक रो आमे जानमा आके यूज एंड फंक्शन मेरा थ्योरी क्लास है आके मैं तर सिंबल तर का यूज ऐसी काम ऐसी सब तार विषय जानमा खाली सम्बलपुरी नहीं खाली जानमा सीखमा बुझमा आमर सम्बलपुरिया भाई मैंने प्राय किना जेन भी इंग्लीश थी क्लास होता कि उड़िया थी क्लास होता उड़िया थी मुझे भी क्लास कर कि बुझी नहीं टोटाली एथली बोलिकिना मुई आमर सम्बलपुरिया भाई बहन मन के जे शिखवार इंटरेस्टेड अच्छा दुकान देवार अच्छा दुकान देवार लगी चाहूँ किंतु शिखी नहीं पारी कि दुकान दे नहीं पारबा एथली तांको लिखा से मोर भिडियोटा है मुझे से मन के पूरा सम्बलपुरी ना भल से बुझे कि ना शिखाबी आओ मोर भाई बना शिखी पारबे जदि जदि आके मोर भिडियो मैंने देखवा ली चाहूँ हेले मोर चैनल के सब्सक्राइब करकिना बेल आइकन के क्लिक करकिना रखी था आमर भिडियो मोबाइल रिपेयरिंग बोलिकिना नी आके टेक्निकल रो रिलेटेड जहाँ भी भिडियो आवा कि आम मोबाइल रिपेयरिंग होगला फोटो एडिटिंग होगला आ भी आके फोटोशॉप होगला स्क्रीन प्रिंट के नहीं भी आके आम भिडियो बनामा এটা मोर फास्ट भिडियो है इसलिए मोर जदि मुझे यहाँ फास्ट करुँच जदि मोर किसी भी एने कंटेंट टिके खराब थी मोर मोबाइल कैमेरा है जदि भी किसी भी भूल थे एडजस्ट करदे थैंक यू।